Hello, Assalamualaikum everyone. So this is Nazia Khan, Head Corporate Communications, CEO Club Pakistan and Management House. And today I'm here with another episode of Coffee with CEO in Sundar Industrial State. और हम यहाँ पर एक ऐसे साहब के साथ, एक ऐसे CEO के साथ मौजूद हैं, who was basically the first mover of making these boxes. I hope you all guys knows and he was the guy who introduced this in Pakistan. In which year, Abid Saab? In 2013. In 2013, under the umbrella of Mumtaz Packages. Yes. Aisa hi hai? Yes. By the way, there is a lot about Abid Saab. He is the CEO for Unipet. He is the CEO for Imperial Tin. And he is the CEO for Mumtaz Tin and then Mumtaz Packages. So much in your plate, Abid Saab. Kaise hain aap? Ji, me fine. Thank you. So, tell us about your group or about your all four companies in a very short line. Initially, we had this Imperial Tin, and we used to print tin cans. Kitne saal pehle? And this company was started in 86 or 85. Oh, by you? Yes. No, by my father. Okay, done. Yes, and but after 2 years, my father died, and I was very young at that time. I think like 17 or 18 years old. So then I carry on the business, and then in 92 we set up another company. Because the first company was a success, that's yes. why you have launched the other company. And 17 saal ka ladka ab thoda sa bachur ho gaya hoga. So that means by the age of 25 you launch your own second company. Yes, before 25. Before 25. Mm. Yes. So the company name is Mumtaz Tin. And we we started this company for Sufi group. Okay. All for, right. For their tin ka dabbas. Tin cans. Hmm. Ji. Unki printing ke liye. Theek hai. And then in a very short time, wo phir hum hamari kyunki quality bahut achhi thi. Aur phir we started working for all ghee mills jo achhi ghee mile hain. जिसमें अभी तक हम कर रहे हैं, सूफी है, कश्मीर है, रफान है, ऑल द हाई एंड्स आई गेस, यस, कौसर की घी मिल है, वो जितनी अच्छी कंपनीज हैं उनके साथ माशाल्लाह. सो यू मेक देयर टिन्स? या वी ओनली प्रिंट, वी स्पेशलाइज इन प्रिंटिंग ऑफ टिन कैंस. ठीक है. सो देखिए, तो आपका हो गया मुमताज पैकेजेस, नहीं मुमताज टिन. व्हाट डू मुमताज पैकेजेस डू? दे डू, दे मेक दिस. Yeah, Mumtaz Packages. Tell us that you introduced, how you idea कैसे आया आपको? पहले ये सारा import होता था. So do tell us the story about Mumtaz Packages. Mumtaz Packages से पहले हमने लगाई थी Unipet. अच्छा, एक वो से पहले थी. Okay. जी, वो company हमने लगाई थी 2000 में. ठीक है. And we started that company for making cooking oil bottles. हुआ ये था कि चूंकि हम tin industry से related थे, तो फिर ये मैंने देखा कि 90s में प्लास्टिक ने मेटल को रिप्लेस करना शुरू कर दिया था. मगर वो इंपोर्ट होता था. जी, इंपोर्ट. मगर प्लास्टिक वो सारा इंपोर्ट होता था. जी, इंपोर्ट भी होता था और यहाँ भी मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो चुकी हुई थी. और समहाउ इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ एंड इन एवरी फील्ड प्लास्टिक जो है वो मेटल को रिप्लेस कर रहा था. अभी भी इसी तरह ही हो रहा. अभी भी ऐसे ही है. वेरी ट्रू. तो फिर हमारे कुछ कस्टमर्स थे, वी यूज टू प्रिंट पेस्टिसाइड कैंस फॉर सम इवन सम मल्टीनेशनल कंपनीज लाइक एफएमसी. और ये सारे फिर बॉटल्स में शिफ्ट हो गए. फिर कुकिंग ऑयल्स की भी, तो मतलब आपका वो जो मेटल का क्लाइंट था ना, इट वाज गोइंग अवे. तो आपने कहा ओके, नाउ लेट्स लुक एट द लेटेस्ट मार्केट ट्रेंड. सो देन वी फाउंड आउट कि ये समथिंग इज कॉल्ड पीईटी बॉटल्स. और ये पीईटी बॉटल्स में सब चीजें आ रही हैं. Then we shifted into PET bottles in 2000, and mashallah, we are doing fine in PET bottles. And today we are making more than 300,000 bottles per day. Per day? Woo. Yes. Okay. Yes. So and now and then came the Mumtaz packages. Yeah. Then Mumtaz, this Mumtaz packages, we made this company in 2012.
and started making these cans in 2013. Lagta to ye ki we are having this since ages. Wo lagte to bahut purane hain, magar 2013 se ye banna shuru hue. Okay. Usse pehle ye sab import ho rahe the. Oh. A friend of mine, usne kuch discuss kiya idea mere saath. तो मैंने कहा यार ये यहाँ बनाते हैं बन जाएंगे. उसने कहा यार इट्स अ वेरी डिफिकल्ट जॉब. मैंने कहा कोई बात नहीं, टेक्नोलॉजी परचेज करेंगे. दैट्स द इजीएस्ट वे टू. सो यू ब्रॉट द मशीनरीज टेक्नो. यस. ओके. तो वी स्टार्टेड दिस कंटेनर्स बाय मेकिंग अराउंड 12,000 to 15,000 कंटेनर्स पर डे. एंड नाउ इन 10 years we are making around approximately 250 containers per day. 250 containers. Yes. Yeah, per day. जिसके एक के अंदर कितने थे? No. Haan. This. 250 containers per day. Yes. Okay. 250 containers. 250. All right. Okay. Yes. Now 2 lakh containers बना रहे हैं daily. रोजाना. जी. अब आप मुझे ये बताइए. There are lots of pride points in your journey. जी. Tell us the pain point. जब आपने 17 साल की उम्र में शुरू किया, when you joined your father's business then, and when you launched this new concept here of making this dabas, the plastic tins. क्या पेन पॉइंट्स थे, क्या चैलेंजेस आए आपको उस वक्त और क्या चैलेंजेस आए आपको इस वक्त? देखिए जब बिजनेस मैंने ज्वाइन किया और आफ्टर माय फादर, तो उस वक्त बड़ी अर्ली स्टेज थी, बड़ा छोटा सा बिजनेस था. ऑल टुगेदर हार्डली 15 एम्प्लॉयज होंगे और फिर फाइनेंशियल इश्यूज भी थे. दैट टाइम फाइनेंशियल्स वर द मेजर इश्यू. वो हर तरह के लाइक ऑल स्टार्टअप्स. एंड दैट वाज मैक्सिमम 10 मरलास फैक्ट्री. ओके. और वो बड़ा मुश्किल टाइम था. फिर वो बाय द ग्रेस ऑफ गॉड, फिर मतलब इफ यू आर सिंसियर विद योर वर्क विद योर जॉब, तो फिर By the blessing of God, फिर आहिस्ता आहिस्ता आप तरक्की करते हैं. Did you had idea that time कि आप इतना बड़ा काम बना लेंगे? No, I never had idea. कोई passion था बहुत ज़्यादा? क्या attribute था आप उस वक्त की? कौन सी दो बातें अपनी बताना चाहेंगे that when you look back आपके okay fine I had this fire inside? No, जो मेरा part था, I was always and still I'm always sincere to my work. This is the my part. बट द टर्निंग पॉइंट इज के एक दिन मैं फैक्ट्री बैठा हुआ था तो मेरे पास एक साहब आए. उन्होंने कहा यार आपका काम बहुत अच्छा है, योर क्वालिटी इज वेरी गुड, प्रिंटिंग क्वालिटी 10 कैंस की, तो आप लोग हमारे लिए प्रिंटिंग करें. ओके. तो अ न्यू डोमेन वाज एडेड टू यस द न्यू डोमेन. तो मैंने उन्हें कहा नहीं जी हमारे पास टाइम नहीं है, बहुत काम कर रहे हैं, हमारे पास टाइम नहीं है. तो वो साहब चले गए. फिर नेक्स्ट टाइम ही केम एंड ही इंसिस्ट के यार आप काम करें, आप क्यों नहीं करते? आप नहीं करना. हाँ. तो मैंने कहा यार हमारे पास तो टाइम नहीं है, बहुत काम कर रहे हैं. मैंने कहा यार आप क्या काम कर रहे हैं, 15 एम्प्लॉयज हैं आपके पास, ये क्या आप काम कर रहे हैं? तो ये टर्निंग पॉइंट था. एंड दैट गाय वॉज तारिकुल असूफी साहब. ओके. आई विल टेक्स्ट हिम टुनाइट. यस. एंड ही इज जस्ट लाइक ए एल्डर ब्रदर टू मी. ओके. एंड फिर मैंने कहा ठीक है जी हम करते हैं. फिर देन आई वेंट टू इंग्लैंड. यू लर्नड द टेक्निक्स. आई वेंट टू इंग्लैंड. आई हैड सम प्रिंटिंग कोर्स एंड बॉट सम वेरी गुड प्रिंटिंग मशीनरी फ्रॉम देयर एंड सेट अप मुमताज टेन. That's how you set up your next company. Yes. Okay. Yeah. Then there was no break. You know. Then Unipad. Then Mumtaz packages. And now, then keep on going. Yes. And we are also doing some trading also. And now, shortly, we are setting up a dairy business. Yes. That's the latest trend, by the way. There are lots of people who are setting up dairy businesses. Yes. We'll talk about it. Yes. Okay. So now you tell us, Abid Saab, what do you think are the 3 qualities a CEO must have? Firstly, he should be sincere with his job, number one. Mm. Number two, he should have a good team, because it's all a teamwork.
It's all TM. If you don't have But your TMs are machines and they are very accurate. Yeah, but TM, this, the machine is only one part. Okay. The all people around you is, around also, you is also a team. They execute. So, you know, फिर वो मतलब अगर टीम अच्छी नहीं है तो फिर नहीं काम होता. थर्ड आई थिंक थर्ड इज अ गुड लक और द ब्लेसिंग ऑफ गॉड. यू बिलीव इन गुड लक सर. या ओके. सो नाउ यू टेल मी व्हाट इज योर आइडिया अबाउट लीडरशिप. लीडरशिप इज अ डिफिकल्ट क्वेश्चन. हु इज योर रोल मॉडल. चले आपका रोल मॉडल कौन है. Tariqullah Sufi is also my role model. Yes, he is, no doubt. And some other businessmen also. Okay. Yes. All right. Okay. Now you tell, there are lots of people here in Pakistan who are all the time looking forward for job. हमारी जो youth है, वो हमेशा से नौकरी की तलाश में रहती है. How we can create more entrepreneurs or job creator rather than job seekers? कैसे हम ये entrepreneurship की spirit लोगों के अंदर लेके आएं कि वो नौकरी ढूंढने के बजाय अपना काम करें. पाकिस्तान तो बहुत बड़ी मार्केट है. ठीक है. देखिए हर काम में थोड़ा सा रिस्क इन्वॉल्व होता है और वो एक हार्ड टाइम होता है. वो थोड़ा सा हार्ड टाइम होता है इनिशियली. अगर आप उस वो बेयर कर लें तो फिर आसान हो जाता है जी. तो मतलब मेरा ख्याल है फिर लोग जो हैं वो एक तो फाइनेंशियल इश्यूज की वजह से और दूसरा फिर यह है कि वो वैसे कोई इजी वे चूज करते हैं कि जॉब कर लें और हम जल्दी जल्दी शॉर्टकट यू कैन से जी. नाउ यू टेल मी वेयर डू यू सी योर दीज फोर कंपनीज 5 years डाउन द रोड. कहाँ देखते हैं आप इन्हें 5 साल बाद. माशाल्लाह दिस मुमताज पैकेजेस इसकी ग्रोथ होगी. MashaAllah. You see more potential in Mumtaz packages. Yes, more potential. Yes. And even in Unibet Private Limited, we make PET bottles. Okay. And last year we doubled our production. Great. And still we are short of production. Okay. Matlab. Yes. All right. Still need to do more. Yes. Lot of work there. So matlab you see potential in Mumtaz packages and Unipet both. Both. Yes. And what about Imperial Tin and Mumtaz tins? Yeah, they're metal. Hai na? Metal stable. Is going outdated. Yes. They're stable, but I don't see too much growth in those companies. So now tell us about more this industry of Unipet and Mumtaz packages. Iski jo Pakistan ki industry hai, how is there going? Are they growing? Kya aur koi bade naam hai? As an industry, how is this packaging Unipet going? Ye jo aapki plastic bottles hain. Ji ji, ye to badi industry grow kar rahi hai. Dekhen, har cheez packing mein aati hai. Theek hai. Aur yahan bottles bana rahe hain. मिनरल वाटर बॉटल्स हैं, वाटर बॉटल्स हैं, बेवरेज की सारी बॉटल्स हैं, जूसेस हैं, कुकिंग ऑयल की बॉटल्स हैं, पेस्टिसाइड्स हैं. इट्स अ बिग डोमेन. ओके. सो मतलब यू सी लॉट्स ऑफ पोटेंशियल. यस, लॉट्स ऑफ पोटेंशियल. एंड हाउ इज गवर्नमेंट, आर दे सपोर्टिंग यू? गवर्नमेंट पॉलिसीज कैसी हैं? यस, गवर्नमेंट इज ऑलवेज सपोर्टिंग और मतलब वो हर तरह से सपोर्ट करती है गवर्नमेंट. और इसमें इस जो मुमताज पैकेजेस है, ये कंटेनर बिजनेस, इसमें भी बहुत ग्रोथ है जी. बट माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज रिसाइकलिंग एंड सस्टेनेबिलिटी और बीइंग गुड टू नेचर इज सच अ हॉट टॉपिक वर्ल्ड वाइड. तो क्या ये प्लास्टिक हमें तबाह नहीं कर रहे? आई एम सो सॉरी बट रिसाइकलेबल है जी ये प्लास्टिक. नहीं, ये रिसाइकलेबल तो है बट आई वाज रीडिंग समवेयर कि जो प्लास्टिक है वो तो 100 साल तक भी यू कैन नॉट डिस्ट्रॉय इट. तो ये जो सारा प्लास्टिक जब हमारे लोग इस्तेमाल करके फेंक देते हैं तो क्या वो सारा रिसाइकिल हो जाता है? यस, ये सारा रिसाइकिल होता है. मतलब हम खुल के ये डब्बे यूज करते हैं. यस, यू कैन यूज ये सारा रिसाइकल होता है. मगर क्या वो हमारी बॉडीज कलेक्ट करके प्रॉपर रिसाइकलर्स को दे रही हैं? जी जी, प्रॉपर यहाँ एक प्रॉपर फील्ड है, लोग हैं, जो एक इंडस्ट्री है प्रॉपर. ये प्लास्टिक्स कलेक्ट होते हैं, फिर इनकी सॉर्टिंग होती है और जिस ग्रेड का जो
प्लास्टिक होता है, फिर अकॉर्डिंगली वो उसी ग्रेड में उसकी क्रशिंग होती है और फिर वो इसका अगेन. इफ दिस ऑल इज रिसाइक्लेबल, आई एम नॉट टॉकिंग स्पेसिफिकली अबाउट यू, आई एम टॉकिंग अबाउट द वर्ल्ड एज अ होल, तो फिर वो ये क्यों कहते हैं कि इतना प्लास्टिक जो है वो हमारा नेचर को खराब कर रहा है? वो ये प्लास्टिक नहीं है, वो और फॉर्म्स ऑफ प्लास्टिक है. प्लास्टिक तो सारा ही रिसाइक्लेबल है, लेकिन जो शॉपर्स थे, शॉपिंग बैग्स थे, वो कलेक्टेबल नहीं थे. वो टर्टल्स को मार देते थे जी, वो कलेक्टेबल नहीं थे. सारी मरीन लाइफ के लिए वही. सो द शॉपर्स, दैट्स व्हाई बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो शॉपर्स की जगह अब वो पेपर बैग्स इंट्रोड्यूस कर रहा है. इसी तरह ही. नाउ शॉर्ट क्वेश्चंस आबिद मुमताज साहब, व्हाट इज सक्सेस टू आबिद मुमताज? अल्हम्दुलिल्लाह, आई हैव एवरीथिंग व्हिच अ कॉमन मैन कैन यू नो ड्रीम ऑफ. यस, मगर सक्सेस होती क्या है? मतलब डू यू थिंक दैट गेटिंग ऑल द कंपनीज, और व्हाट इज योर आइडिया ऑफ सक्सेस? देखिए, सक्सेस ये यही होती है, आपके पास एक अच्छा घर हो, को अच्छे दोस्त हो, आपकी फैमिली हो, बीवी हो, बच्चे हो, और आपकी जेब में थोड़े से पैसे हो खर्च करने के लिए जब जब आपका दिल करे, तो ये सक्सेस. व्हाट इज हैप्पीनेस देन? ये तो आपने सक्सेस बता दी, तो हैप्पीनेस क्या है? हैप्पीनेस यही है, जब आप इर्द गिर्द अपने देखते हैं, अपनी सक्सेस देखते हैं, तो फिर आप खुश होते हैं. खुश होते हैं जी. आपकी लाइफ में 4 कंपनीज यू आर हैविंग एंड देन यू आर मैनेजिंग इन सिंस सो लॉन्ग, हर एक डिकेड के बाद मेरे ख्याल में आपने एक कंपनी माशाल्लाह लॉन्च की है. दिस मीन्स लॉट्स ऑफ हार्ड वर्क. यस, हाउ डू यू मैनेज योर वर्क लाइफ बैलेंस? डस इट मीन घर वाले हमेशा कंप्लेन करते हैं? नहीं, वो शुरू से इसमें काफी स्ट्रॉन्ग रोल मेरी वाइफ का भी रहा है कि शी नेवर कंप्लेंट. ओके, दैट्स अ नाइस ऑफ हर. तो शुरू शुरू में तो बहुत ज्यादा टाइम देना पड़ता था, तो अब जैसे जैसे बिजनेस एस्टेब्लिश हो गया तो फिर अब इतना टाइम नहीं देना पड़ता. आई हैव अ वेरी, नाउ यू आर, आई हैव अ वेरी गुड टीम. चलो माशाल्लाह. नाउ यू टेल मी, हाउ डू यू रिलीज योर स्ट्रेस? कंटेनर इधर उधर हो जाते हैं, नहीं, कुछ हो जाता है मशीनों में, कुछ हो जाता है, तो कुछ भी नहीं होता. पहली तो बात यह है कि अभी हम 2 भाई हैं, तो कुछ ड्यूटीज उनके पास हैं, उनके पास हैं. फिर जो मुमताज टेन है, ये मेरा जो यंगेस्ट सन है जुनेद, वो देखता है, और मैं कभी कभी जाता हूँ उधर. ओके, so we will be meeting Junaid as well. जी, और एल्डर सन सरमद है, तो सरमद ये फैक्ट्री देखता है. माशाल्लाह जी. और मैं फिर जाता हूँ यूनिपेट. यूनिपेट जो हमारी कंपनी, यू आर लुकिंग आफ्टर यूनिपेट जी, वो मैं मतलब डेली या एवरी अदर डे फिर मैं यूनिपेट चला जाता हूँ. और इस तरह है, और स्ट्रेस रिलीफ का है, कभी दिल की है फिर छुट्टी कर लेते हैं. क्या कर लेते हैं? छुट्टी कर लेते हैं. This is the first time any entrepreneur is telling this to me. वो उसकी वजह है क्योंकि आपने अपने systems को बहुत strong कर लिए. देखें, एक चीज और है, दुनिया. You are not into micromanagement, number one. No. You, I think so. What I can assume from all of this talk is that you delegate, then you trust your people, और फिर उसके बाद then you can sit back and relax. देखें, दुनिया में कोई चीज फ्री नहीं है. ठीक है. Nothing is free in this world. Very true. So you have to, you know, you have to pay for everything. If you are ready to pay everything, then. Tension भी जो है, अगर आपकी team अच्छी है, और अगर आपने 5 बजे जाना है छुट्टी करके, और sometime देखें अगर आप stay करते हैं रात late भी, तो अच्छा जी ये काम भी हो जाएगा. लेकिन अगर आप चले जाते हैं 5 बजे, तो आपको पता होता है कि this much I am going to lose. So, तो बस वो फॉर एवरीथिंग यू हैव टू पे ऑन द अदर साइड. तो व्हाई आई वुड लाइक टू आस्क दिस क्वेश्चन, माय लास्ट क्वेश्चन और वन मोर क्वेश्चन. बड़ा सुकून है आपके चेहरे पे, एंटरप्रेन्योर्स के चेहरों पे नहीं होता. वजह क्या होगी? मैं खुश हूँ जी अपने लाइफ से. कैसे खुश है भाई, ये तो बताएं. बस बिकॉज आपने शायद अपने सिस्टम सेट कर दिए हैं. नहीं, इसके अलावा एक और चीज है. देखें, लोग बिजनेस कर रहे हैं, बहुत बड़े बड़े भी कर रहे हैं, छोटे भी कर रहे हैं. देयर इज नो लिमिट, देयर इज नो लिमिट. तो
I have seen many big companies. Very good. Very true. Yes. Maybe. But might be the contentment and happiness or sukoon is not there, na? Yes. आप ये देखें ना कि अगर आपके पास आपकी हर जायज जरूरत पूरी है, घर है, गाड़ी है, बच्चे हैं, थोड़े से पैसे हैं जो आपने बताया, जितने चाहिए, हाँ, और रीजनेबल बिजनेस है, दो तीन कंपनी है, और क्या लेना है? और क्या लेना? खुश रहे, लाइफ गुजार। आई थिंक सो द कंटेंटमेंट इज द की, इफ यू आर कंटेंटेड ऑफ व्हाटएवर यू आर। जी। और टाइम कितना है हमारे पास, देखिए ना, प्रैक्टिकल लाइफ हमारी कितनी है, मैक्सिमम अगर एक ह्यूमन बीइंग जो है वो रहता भी है, मैक्सिमम 70 के बाद तो वो फिर ड्राइवर के साथ ही गाड़ी पे बैठ सकता है ना, खुद ड्राइव भी नहीं कर सकता, तो 70 इयर्स है प्रैक्टिकल लाइफ। तो ठीक, आई एम 56 नाउ। ओके, ऑलराइट, चले, मैं भी कैलकुलेट कर रही हूँ कि वेयर आई एम। ओके, माय लास्ट क्वेश्चन, योर मैसेज एंड होप फॉर होप एंड ऑप्टिमिज्म फॉर यू। आपने बड़ी छोटी उम्र से काम किया, लोग तब बड़े आराम करते होंगे, आप इन बच्चों को, यंग लोगों को क्या मशवरा देते हैं? काम में मेहनत करें। देखें, पैसे कमाने के बहुत से तरीके हैं, लेकिन अगर हम पैसों के पीछे जाते हैं तो फिर पैसे जो हैं वो, मतलब वो फिर आगे आगे जाते हैं। लेकिन अगर हम काम पर तवज्जो देते हैं और काम पर मेहनत करते हैं और काम के साथ वट एवर वी आर डूइंग और अपनी जॉब के साथ सिंसियर रहते हैं, तो फिर ऑटोमेटिकली इट्स अ सर्कल, ऑटोमेटिकली फिर पैसे और सहूलियात, जो सहूलियात और जो तरक्की है वो भी आपके पीछे पीछे आती ऑटोमेटिकली। आप किसी भी फील्ड ऑफ लाइफ में हैं, चाहे आप जॉब कर रहे हैं, चाहे आप बिजनेस कर रहे हैं, चाहे आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो यू शुड बी। देखें, एक चीज मैं आपको और बताऊं, अगर आप आज अपने इर्द गिर्द देखें, जितनी कंपनीज और जितने इंडिविजुअल्स लोग काम कर रहे हैं और किसी भी वो एस्पेक्ट ऑफ लाइफ में काम कर रहे हैं, अगर वो एस्टेब्लिश हैं और बड़ा काम कर रहे हैं, वेदर ही इज अ मुस्लिम और हाँ, और नॉन मुस्लिम, उनका अगर आप बिजनेस मॉडल देखेंगे तो वो एग्जैक्टली वही है जो इस्लाम हमें बताता है। बिल्कुल, वेरी ट्रू। सच बोलो, झूठ ना, मतलब, एंड गलत कोई नहीं करो, लेन देन में अपना हिसाब रखो, आपका नाप तोल पूरा होना चाहिए, मेजर्स तो पूरे होने चाहिए, कमिटमेंट पूरी होनी चाहिए, किसी का पैसा नहीं मारना चाहिए, जो आपने बताना है वही कस्टमर को देना है। तो आप देख लें, जो भी कंपनीज हैं, चाहे वो मुस्लिम्स हैं चाहे नॉन मुस्लिम्स हैं, उनका जो बिजनेस मॉडल है वो एन इस्लामी असूलों के मुताबिक होगा अगर वो सक्सेसफुल। दिस इज द की स्टोरी। थैंक यू सो मच आबिद मुमताज, आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा। थ्री थिंग्स आई वुड लाइक टू कोट जो मैंने आज आपसे सीखी। नंबर वन इज बीइंग हम्बल, मतलब बीइंग थैंकफुल टू अल्लाह इनडायरेक्टली, जो कि बहुत ऑब्वियस है आपकी पर्सनालिटी में। नंबर टू इज योर डेडिकेशन टूवर्ड्स क्वालिटी। फ्रॉम द मिनट आई केम हियर टिल नाउ, द ओनली थिंग विच यू आर अगेन एंड अगेन ब्रिंगिंग इन योर टॉक इज कि भाई अपनी क्वालिटी को ठीक रखो, अपने काम की क्वालिटी को ठीक रखो, काम की, प्रोडक्ट की, और इन द एंड यू वर इवन सेइंग के दिस ऑल इज बिकॉज यू वर ऑलवेज वेरी गुड इन क्वालिटी विद योर प्रोडक्ट्स। नंबर थ्री, हालांकि अब आप थोड़े से वो हो गए हैं कि नाउ यू कैन गो एंड छुट्टी टेक छुट्टी, बट योर कमिटमेंट टूवर्ड्स हार्ड वर्क इज ऑल्सो वेरी अमेजिंग। शायद अगर हमारे बच्चे सिर्फ इसी बात को सीख लें कि वो मेहनत कर लें, जिस भी वक्त करेंगे वो कभी ना कभी उनके काम जरूर आएगी। जी जी, मेहनत तो एक की पॉइंट है, वो मेहनत के बगैर तो कुछ भी नहीं है। मेहनत तो करनी पड़ती है। अब आप चाहे इसको लाइट बोर्ड में कहें या डंडे के साथ कहें, और जो जितनी जल्दी समझ जाएगा मेरे ख्याल में ये उसके लिए उतना ही बेहतर है कि जितनी अर्ली मेहनत कर ली जाए उतना बेहतर। फिर देखिए ना, फिर आप भी छुट्टी कर सकेंगे जब आप 56 के हो जाएंगे, फिर आप छुट्टी कर सकते। एक और बात, कोई गाना, कोई शेर जो आप क्लोजिंग पे, कुछ कोई कोटेशन, कोई कॉल, कोई हदीस जो आप एंड में कोट करना चाहें, दैट इज क्लोज टू योर हार्ट। मैं आई एम नॉट दैट गुड। अच्छा, ओके, नो प्रॉब्लम। थैंक यू सो मच, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस एपिसोड। आई होप कि आपने बहुत सीखा होगा आबिद मुमताज साहब से। So you can drop your comments in our inbox
और आपके इर्द गिर्द अगर कोई ऐसी सक्सेस स्टोरीज है तो फिर प्लीज हमसे कनेक्ट। थैंक यू सो मच।